ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਜੀਪੀਸੀ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲਈ। ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਉਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿ ਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਲੇ ਅਕਾਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਬਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਘਰ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਕੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਸੁਖਬੀਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਗਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਲੇ ਆਏ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਕੇ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਹਰਸਿਮਰਤ, ਉਹਨੇ ਉੱਦਣ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਠੀਕ ਨੇ, ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੱਕ 'ਚ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਸਤੀਫਾ, ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ। ਸੂਬੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਉਹ ਇਹੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਡਰਾਮੇ ਨੇ, ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗੇ ਨੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਦਲੀਲ ਕਰਨਗੇ। ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਆ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਵੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਮ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਓ, ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲੀਡਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵਿਜ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੌਮਿਤਾ ਮਿਨਹਾਸ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਟ੍ਰੇਟ ਟਾਕ। ਸਟ੍ਰੇਟ ਟਾਕ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਹਸਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਵਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਡੈਮੋਕਰੈਟਿਕ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਜੀ। ਸਰ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਵਿਜ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ ਦੇ। ਧੰਨਵਾਦ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਾਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਜ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਖੋਲ ਲਿਆ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਹੁਣ, ਅਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਲਈ, ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਲਈ ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਛ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਣਨੀਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀਆਂ ਉਹ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣਗੇ ਮੈਨੂੰ। ਉਹ ਹਫ਼ਤੇ 10 ਦਿਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਲਦੀ ਬਣਾ ਕੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਉਣਗੇ ਆਫਿਸ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਣ ਰਜਿਸਟਰ ਸਾਡੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਜਾਊਗੀ ਟੀਮ ਕਰਾਉਣ, ਕਾਗਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਜਿੱਦਣ ਰਜਿਸਟਰ ਹੋ ਗਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਭਰਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਔਰ ਭਰਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੈਨੂਨ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਰਕਲਾਂ ਦੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਕੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਗੇ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਰਹੇਗਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਬੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਮਾਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਅੱਗੇ ਵੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਗਰਮ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ, ਉਸ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਛੇਤੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਿਆਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਸਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਜੇ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਰਣਨੀਤੀ ਰਹੇਗੀ ਦਿੱਲੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਲਈ? ਕਿਸ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋਗੇ, ਕੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਰਹੇਗਾ? ਦੇਖੋ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜੇ ਡੇਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਕਰੀ ਆ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਡੀ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਭਾਈ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਸਰਦਾਰ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ 1920 ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੈ, ਬਨਪੁਰਾ ਜੀ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਖਹਿਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਂਗੇ, ਵੈਂਸ ਬ੍ਰਦਰਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਅਪਰੋਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ 'ਚ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਰੂਪਾਂ ਦੀ ਪਤਾ ਹੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਕਿੱਧਰ ਗਏ, ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋਜ਼ ਸਕੈਂਡਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਬਹੁਤ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ, ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਬਦਨਾਮੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀਏ, ਔਰ ਬਾਦਲਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੁੱਟ ਮਚਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਉੱਥੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਖਹਿੜਾ ਛਡਾ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ।
ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ SGPC ਚੋਣਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤੇ SGPC ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਖੁਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਦਾ, ਬੈਂਸ ਬ੍ਰਦਰਸ ਦਾ, ਗੱਲਬਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਈਜ਼ੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਇਸ ਮਸਲੇ? ਦੇਖੋ, ਨਾਲ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਆਈ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਰ ਨਾਲ ਆਏ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਡੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਂ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਬੈਂਸ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਵੈਸੇ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ SGPC ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਲੜਦੇ ਹੋ, ਖੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਸੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਉਸਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਹੁਣੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਨੀ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਨੀ, BSP ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੜਨੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਉਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਉਸਨੂੰ? ਹੁਣ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਬਾਦਲ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਨਾਂ ਬਦਨਾਮ ਬਹੁਤ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤਾ ਦੇਰ ਸੀ, ਉਹ ਬਦਨਾਮ ਇਹਨੂੰ ਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਬਾਦਲ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ। ਚਲੋ ਅੱਜ ਜੇ ਅਸੀਂ ਛਵੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉੱਠਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਸਾਨ ਹੋਵੇਗਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਉਨੀ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀਗੇ ਉਨਾ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਈਜ਼ੀ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਵੱਖ ਹੋ ਕੇ ਉਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਲੇ ਅਕਾਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਬਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਘਰ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਘੱਟ 1-2% ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਕੋਈ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੜੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ 5-5, 4-4 ਸਾਲ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਕੱਟੀਆਂ, ਹਰੇਕ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਗਿਆ, ਪਰ ਇਕੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਓ ਸੁਖਬੀਰ ਨੂੰ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਗਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਲੇ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਂ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਲਈ। ਸਾਨੂੰ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਨੌਜਵਾਨ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਾ ਰੱਖੋ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਦਨਾਮ ਬਹੁਤ ਕਰਤਾ ਬਾਦਲਾਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੁਨਹਿਰੀ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਉਹਦਾ, ਉਹ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਖਹਿੜਾ ਛੁਡਾਵਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਬਦਨਾਮੀ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਬਦਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਆਏ, ਉਹ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਕੋਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਦਲਾਅ ਆਉਂਦੇ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਬਦਲਾਅ ਆਏ ਨੇ, ਕਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਲਾਹੇ ਗਏ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ, ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਵੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾਂ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਚਰਚਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਿਆਸੀ ਗਲਿਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਿ ਲਈਏ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਜਿਹੜਾ BJP ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤੋੜ ਵਿਛੋੜਾ ਹੋਇਆ ਉਸਦਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ SGPC ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਸਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੈਣ ਵਾਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਉਸਨੂੰ? ਕੀ ਅਸਰ ਪਏਗਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਅਸਰ ਪਏਗਾ ਜੀ? ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਵਾਲਾ, ਅਸੀਂ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦਿਓ, ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ DU ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ, ਉਹਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਬਣ ਗਿਆ। ਹੁਣ 5-4 5 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹਿਚਾਣ ਵੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨੀ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਪਿਛਾਂ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲਏ, ਅਤੇ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕੇਂਦਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕੈਬਨਿਟ ਦਾ ਅਹੁਦਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਛੱਡਿਆ ਹੈਗਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਹੁਦਾ ਤਾਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ
विरोध भी करते हैं, कुछ लोग उन्होंने पक्ष भी खड़े ने कि उन्होंने केंद्र के अपना जो अहदा छड़ा है किसानों के लिए। सो तुसी इस तरीके इस सबनों किस तरी किस तरह देखते हो? उन्होंने कोई प्यार नाल नहीं छड़ा, तुहानू पता भी 3 महीने वो ऑर्डीनेंस सपोर्ट करते रहे, वो कहने लगे बहुत अच्छे ऑर्डीनेंस ने, किसानों को गुमराह किया जा रहा। ईवन बड़े बाल साहब तो जिन्हें जेडे किसानों के मसीहा गिने जाते सी, उन्हां तो भी कहा गया कि बहुत अच्छा है। इस करके उन्होंने मजबूर हो के जो उन्होंने घर घेरले, उन्होंने प्रैशर हो गया, उन्होंने वर्करों से प्रैशर हो गया कि उन्होंने भी घर घेरन के बढ़ नहीं देना उन्होंने घर, तो फिर जाके इन्हों इस्तीफा देना पाया। वर्करों ने भी प्रैशर पाया, उन्होंने प्रैशर पाया, फिर जाके इन्हों इस्तीफा देना पाया। नहीं तो ये सपोर्ट करते रहे, जिस दिन इस्तीफा दे के निकली है हरसिमरत उन्हें उदन भी किया कि ये तो बिल तो ठीक ने, बिल तो किसानों के बहुत वजी हक च ने, लेकिन असी समझा नहीं सके। इस करके उन्होंने कोई खुशी खुशी नहीं दिता इस्तीफा, मजबूर होकर उन्होंने देना पे। तुसी मानते हो कि मजबूर होकर उन्होंने इस्तीफा दिता है, पर थोड़ा लगता है कि उस तो बाद इस्तीफा देने तो बाद उन्होंने वो जेडे किसानी बिलों के लिए जेडे किसानी ऑर्डीनेंसा के लिए वो बार बार जोड़े मीडिया के आ के बयान दे रहे सन, सुबीर सिंह बादल, हरसिमरत कौर बादल, तो उस तो बाद अखीर प्रकाश सिंह बादल भी जरा मीडिया के जोड़ा सामने आए तो उन्होंने कहा कि बिल जोड़े आ हानिकारक नहीं है, किसानों के हक में है, गुमराह किया जा रहा है, कैप्टन सरकार से भी इल्जाम लगाते नजर आए। पर थोड़े दिन बाद ही उन्होंने जिहड़ा ओ पासा पलट लिया उन्होंने, तो उस तो बाद उन्होंने इस्तीफा देने तो बाद उन्होंने रैलियां भी कीतियां, वो पंजाब दे विच किसानां दे नाल खड़ते भी नज़र आए। सो थोड़ा लगता है कि कितने ना कितने वो प्रभाव जिहड़ा आ लोगों विच सही बना पाउणगे, जां थोड़ा लगता है इसका कोई असर लोगों ते हो पाएगा? देखो पहला साडी पार्टी ने करके किसान जथेबंदियां भी कहंदियां ने कि सानू सपोर्ट करो, तुसीं अपने तौर ते कोई प्रोग्राम ना दिओ। असीं पहले दिन तो सब तो पहला मैं चिट्ठी लिखी प्राइम मिनिस्टर नूं कि इन्हां नूं वापस लिया जाए, बड़े माड़े बिल ने। उस तो बाद असी फैसला करता कि उन्होंने कहता जथेबंदियों कि भाई असी कोई आपदा प्रोग्राम नहीं देना, जिते तुहाडा धरना होएगा असी उत्थे जावांगे। साडे वर्कर हर थां ते उन्हां दे नाल जांदे, लेकिन कदे भी ये नहीं असी साबित होने दिता कि असी कोई वक्रा प्रोग्राम बनना। तुसीं उन्हां दे प्रोग्राम की सुन लो, पहले तो तीन तख्तों तो लैके गए जैसे वो बिल्कुल पहले तो तख्तों तो कदे इस तरह गवर्नर नू मेमोरेंडम देने लई कदे जस्ते तुरे ने, फिर कदे किसानी का एक भी नारा लाया होवे किसी ने। उन्होंने जिंदाबाद कीता सुखबीर सिंह बादल जिंदाबाद, हरसिमरत कौर बादल जिंदाबाद, होर किसी का जिंदाबाद का नारा नहीं। मैनू दसो भी वह किसानी लई जा रहे सी जां अपने अपनी पोजिशन बनाने लई जा रहे सी, वो एक भी नारा दस दिन में किसानों के हक मारिया हो किसी ने। पर वो तो कहते हैं कि असी किसानों के लिए कुर्बानी दे देती है, वो कहते ही ना, लेकिन लोग किसानों को जाके पूछो भी उन्हें कुर्बानी मानते ने वो। खेती ऑर्डीनेंस केंद्र वालों बिल बाद चो पास कर दिते गए, हुण कानून भी बन चुके ने, ते सूबे की सरकार कैप्टन सरकार की जो असी गल कर लीए, चाहे असी अकाली दल की गल कर लीए, यही बार बार कहते हैं कि असं किसानों के नाल खड़े हैं, उन्हों की लड़ाई लड़ांगे। सो तुसी उन्हां वालों जिस तरीके के प्रदर्शन, जिस तरीके दियां रैलियां, जिस तरीके नाल ट्रैक्टर साढ़े जा रहे हैं, उस सब नूं किस तरह देखते हो? देखो तो ड्रम ने जे दिलों उन्हां दी करनी है मदद तो उन्होंने कहो भी तुसी लड़ो भाई असीं तुहाडे नाल खड़े हैं, अपने प्रोग्राम देने तो ड्रम ही है ना, होर की है, ड्रम ही कर रहे हैं। असीं ड्रामा नहीं चाहते, ना किसान चाहते ने, ना किसान यूनियन ना चाहती कोई ड्रामा करे, इस करके असी भी नहीं कोई ड्रामा किते नहीं कदे। तुसी लंबा समा सत्ता विच भी सरकार दे नाल भी तुसी रहे हो, सरकार दा हिस्सा रहे हो, सिस्टम दा हिस्सा रहे हो, तुहानू लगदा कि जे सियासी पार्टियां भी प्रदर्शन करके ही कुछ अचीव कर सकते जां होर की स्टैप उन्हां नू जिहड़े, क्योंकि पंजाब दे विच इस वेले वड्डा मुद्दा किसानी दा हैगा आ, जिहड़े बिल जिहड़े आ पास कर दित्ते गए ने ओह किसानां दे लई काफ़ी ओह हानिकारक मन्ने जांदे ने जां उन्हां दे लई नुकसानदायक जिहड़े मन्ने जांदे ने। सो थोड़े मुताबिक सिस्टम का हिस्सा रहे हो, तुसीं सरकार का हिस्सा रहे हो, थोड़े मुताबिक की स्टैप होने चाहिए सी, जां कित्थे तुहानूं लगता है कि सरकार की नालायकी रही है, जां उन्हां वल्लों कोई चूक हुई है, जां सही समय ते कदम नहीं चुके गए? देखो सब तो पहला तो उन्होंने ये सी कि ऑर्डीनेंस करन तो पहला जिन्ने स्टेक होल्डर ने खास करके किसानां नाल गल करनी चाहिए सी कि आप बिल लिया रहे हैं, ये थोड़े फायदे लिए लिया रहे हैं, जे किसानों पसंद आते मान लें वो दे, हुण भी है जे अजे भी वह अमन मान चाहते हैं
तो पहला किसान यूनियन किसानों को मिला के गल कर और गल करके उन्होंने सैटिस्फाई कर और उन्होंने जोड़े वो चाहते ने भी अमेंडमेंटा की जा अमेंडमेंटा कर तो उन्नी देर गल बननी नहीं जिनी देर नहीं हो सकता। इस करके बड़ा औखा हो जाएगा। पंजाब के हालात पहले बड़े माड़े ने, होर पंजाब के हालात बहुत माड़े हो जाएंगे। इस करके मैं समझदा अजे भी वक्त है कि सेंटर नूं सोचना चाहिए ताकि इस मसले का हल निकल सके। तो लोग भी देखो 15-20 दिन तो किसान कोई यह तो है नहीं, सड़कों से बैठे ने, रेल दी पटरियों से बैठे ने। इस करके मैं समझदा अजे भी वक्त है सेंटर नूं सोचना चाहिए। सो होर भी कुछ मुद्दे है जिन्हें तो असं विचार चर्चा करांगे, पर इत्थे रुक रहे हैं छोटे जे ब्रेक दे लई। सो ब्रेक तो बाद मुड़ हाजिर होवांगे। तुसीं देखते रहो विजन पंजाब टीवी। ब्रेक तो बाद थोड़ा स्वागत है। प्रोग्राम देख रहे हो तुसीं स्ट्रेट टॉक। ते स्ट्रेट टॉक विच साडे नाल ने श्रोमणी अकाली दल डेमोक्रेटिक दे प्रधान सुदेव सिंह ढींडसा जी। सर, जिस तरीके नाल असीं पहलां तुसीं कहा कि सेंटर नूं अपना फैसला जिहड़ा ओह वापस लै लेना चाहिए आ, किसानां दे जिहड़े कानून जिहड़े किसानां दे लई बनाए गए ने, खेती कानून जिहड़े बनाए गए ने उस दे लई तुसीं मन, जे असीं बीजेपी दे पिछले कुछ फैसले देखिए तो बीजेपी उस उत्तों पिछे नहीं हटी है। बहुत सारे विरोध प्रदर्शन भी हुए ने, वो चाहे असीं ट्रिपल तलाक का लै लिए, चाहे असीं 370 का लै लिए असीं। सो ये केसिस विच जिहड़ा बीजेपी पिछे नहीं हटी हैगी। सो तुसीं मानते हो कि जिस तरीके नाल पंजाब दे विच लोक खड़े हुए ने इन्हां कानूनों के खिलाफ, इन्हां बिलों के खिलाफ, ना सिर्फ किसानी तबका बल्कि सियासी धिरां भी जिहड़ियां सारियां खड़ियां होईयां ने, गायक सारे जिहड़े ओह इस दे खिलाफ खड़े हुए ने, लेखक ने, सो हर तबका जिहड़ा, हर पंजाब दा जिहड़ा हर तबका जिहड़ा इस दे लई खड़ा होया, हर वर्ग खड़ा हो गया। सो तुहानूं लगता है कि हुण दबाव बनाया जा सकदा सेंटर ते, सेंटर इस तों पासा वट सकदी है, जिस तों यूटर्न लै सकदी है? देखो गल ये है, मैं ये नहीं कहता, उन्हें स्टेक होल्डर बुलाउण तां सही किसान यूनियन गल तां करन। अगर किसान यूनियन ने मान लेंदी इन्ने इन्हां गल्लां दे अमेंडमेंट कर लो तो बाकी असीं मनन तैयार हाँ, फिर गल मुक सकदी है। लेकिन कोई अजे तक शुरू नहीं किया उन्होंने। एक सद्दा आया सीगा पर किसान पर सद्दा ने उस तरह दा उन्हां दे कहण दे मुताबिक ओह विभाग वालों है, एक ओह सरकार वालों नहीं हैगा, तां उस लई किसान यूनियन वालों उस नूं रद्द कर दित्ता। नाले विभाग अब उन्होंने कहा तुहानूं समझाउणा है, समझाउण दी गल नहीं है, तुहानूं उन्होंने कहो भी तुसीं दसो की चाहुंदे हो, उहदे मुताबिक असीं तुहाडे नाल बैठ के गल करन नूं तैयार हाँ। गल हो सकदी कोई गल नहीं, क्योंकि टेबल ते आ के गल्लां तां मुकदियां ने। चंगे बंदिआं नूं इस गल दे विच पैणा चाहीदा है कि वह आके इन्हों की गल करा के, क्योंकि करन डायरैक्टली किसानों किसी पोलीटिकल पार्टी में बेच ना पाने, डायरैक्टली स्टेक होल्डर गल कर, होर किसी गल कर जरूरत नहीं है। तुम कह रहे हो कि चंगे बंद पैना चाहिए, थोड़े मुताबिक किड़े लोगों इस अगवाई जी करनी चाहिए? नहीं, जो सोशल किस्म के ने, कोई पोलीटिकल बंदे नहीं हैं, सोशल किस्म के ने, कोई वाइस चांसलर रहे ने, कोई यूनिवर्सिटिया होर ने जिन्हें इंटलैक्चुअल्स ने, वो आके बिच आउण। जे पोलीटिकल बंदे आ जाएंगे तो फिर पोलीटिक्स बिच आ जाती है, पोलीटिकल बंदे नहीं होने चाहिए। इस करके मैं समझदा कि अजे वक्त है, पंजाब की बहुत बुरी हालत हो सकती है, पंजाब नूं बचाउण दी जरूरत है। जे किसान मर गया तो देश मर जाएगा। फिर ये किसान का देखो, ये किसान ने, पंजाब के किसान ने, जिस हरियाणा भी उस नाल ही सीगा, जदों देश बाहर झोली अड्डी फिरदा सीगा अनाज लई, कदे आस्ट्रेलिया 60 च, कदे आस्ट्रेलिया, कदे अमेरिका, कदे किते जांदे सी, ते उदों ग्रीन रेवोल्यूशन लिया के पंजाब ने देश दा अन्न भंडार भरिया ही नहीं, बल्कि इन्ना भर दिता कि उन्हां नूं एक्सपोर्ट करना पिया। इस करके उस किसान नूं, जिस किसान ने उस वक्त दे अंदर इन्नी वड्डी सेवा कीती है, उहनूं अज दलील करना उह किसे लई भी कोई भी उन्होंने बर्दाश्त नहीं कर सकता। नंबर दो, जे अज जंग च हुण कौन ने, किसानों के बच्चे ही ने ना जो शहीद हो रहे हैं रोज़, वो भी किसानों के बच्चे ने। तुसी हरियाणे दे देख लो, पंजाब दे देख लो, की किसानों के बच्चे नहीं हैं वो? जो इत्थे जंगा लगियां, मैं इत्थे बोलदिया नहीं कहा, जिते जंगा लगियां तो उदों पाकिस्तान वाल उदों किते सी, साडियां बीबियां माइयां भी रोटी लैके बैंक जांदियां रहियां, साडे ट्रक जिहड़े सीगे ट्रक यूनियन वाले जोड़े प्राइवेट ट्रक से जाके समान ढोंदे रहे,
इस करके उन्हां गल्लां नूं याद करना चाहिए सरकार नूं ते उन्हां नूं बिठा के गल करा के उन्हां नूं सैटिस्फाई करना चाहिए। जे पंजाब विच गल करिए तां किसानी मुद्दा इस वेले सब तो अहम सब तो वड्डे पद्धर ते असीं कह लईए कि सारा पंजाब किसानी ते टिकिया होया ते वाकई अहम मुद्दा हैगा भी है। सियासी पार्टियां वलों वड्डे तौर पर संघर्ष जिहड़े विड्डे गए जां अपने वलों उन्होंने रैलियां कीतियां जां प्रदर्शन कीते वख-वख तरीके दे नाल, तुहाडी पार्टी वलों अजिहा कोई इंडिविजुअल जिहड़ा उह नज़र नहीं आया, सो की स्ट्रैटेजी तुहाडी इस पूरे मसले ते हैगी क्योंकि पंजाब दे लोकां च तुसीं वी अगे विचरना हैगा, इलैक्शनज वी लड़नियां हैगियां आ, सो मजबूती लई किते ना किते इह वी इक जिहड़ा प्लेटफॉर्म हुंदा है लोकां दे विच जाण दा, सो की रणनीति तुसीं इस दे लई बणाई? किसानां ने सीधी गल कही है वी किसे पोलिटिकल पार्टी नूं विच नहीं आउणा चाहीदा, सानू मदद करो, असी कर रहे हैं उन्हां दी मदद, हरेक धरने साडे बंदे जांदे आ, हरेक धरने विच मैं कहा भी आपां ने अपने तौर ते कुछ नहीं करना। हुण मैनूं दसो जदों ये सुखबीर बादल ते हरसिमरत बादल लैके गए कि इहनां नूं लोकां ने मुर्दाबाद दे नारे नहीं लाए, कि इहनां नूं छित्त नहीं दिखाए लोकां ने, फिर की फायदा होया? किसानां दे हक च गए कि खिलाफ गए? मैं समझदा ये चाहीदा कि किसानां नूं मदद करो पिछों, जिवें आर्टिस्ट आए ने, असी पार्टियां पोलीटिकल पार्टियां अपना एजेंडा कोई नहीं लैना चाहता। हुण कांग्रेस ने की किया, राहुल नूं लिया के आपदा एजेंडा ही लोगों के सामने पेश किया, फिर किसानी का मुद्दा कित्थे गया? ना किसानी का लेंदे, लेकिन किसानी की कोई गल नहीं करता, उन्होंने अपने लीडर की डू वाह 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 कराते हैं, वो पोलीटिकल इशू अज नहीं है, अज है लोगों का किसानी नाल जुड़िया हुआ मुद्दा, उहदे ते मदद करनी चाहिए। एक ये है कि थोड़े जो भी बयान तुम कहने हो कि अकाली दल तो कांग्रेस के नाल तो असं कदें जा नहीं सकते, है ना, उन्होंने नाल साडा कदे भी असं नहीं मिल सकते, सो उस तो बाद दो पार्टियां रह जांदियां ने, आम आदमी पार्टी ते बीजेपी, ते जे आउण वाले समय दे विच अपनी पार्टी की मजबूती दे लई किसे नाल हथ मिलाउणा पैंदा है, किसे नाल इकट्ठे होना पैंदा है, तो सोचा जा सकदा है? देखो सोचा तां जा सकदा है, पहले तो साडा इशू है कि उदन भी तुम देखे होने, मैं एक गल कही है कि पहला अपनी पार्टी मजबूत करो, फिर जो इलेक्शन आएगी कोई आके BSP भी है, आम आदमी पार्टी भी है, होर भी पार्टियां है छोटी छोटिया, जे कोई आके साल मिल के गल करना चाहेगा सू कोई वी विल वेलकम इट। एक नवजोत सिंह सिद्धू की जो असं गल करिए पंजाब की सियासत जो भी नवजोत सिंह सिद्धू के नाम लैके कुछ हलचल होंगी है तो पंजाब की सियासत एक बार गुरमाउंदी जरूर हैगी है, सो हलचल एक बार जरूर होंगी है, तो अहम हिस्सा हैगे ने नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब की सियासत दे विच सारियां पार्टियां, क्योंकि कांग्रेस भी नवजोत सिंह सिद्धू नूं छड्डना भी नहीं चाहुंदी, तो उन्होंने दिखता हैगा कि कोई मना भी नहीं पा रहे सिद्धू नूं, जां सिद्धू दियां कुछ नवजोत सिंह सिद्धू दियां कुछ होणगे जो चाहुंदे ने उस हिसाब नाल उन्हां नूं नहीं मिल रहा, सो उन्हां नूं तुसीं किस तरीके नाल देखदे हो पंजाब दी सियासत विच, तुहानूं लगदा कि अगे की किहे जिहे स्टैप लै सकदे ने, क्योंकि बहुत बार नवजोत सिंह सिद्धू नूं लैके आए दिन कोई ना कोई क्या सराइयां लगदियां ने, कदे कहिंदे आ कि उह BJP दे नाल जा सकदे ने, कदे कहा जांदा है कि कांग्रेस दे विच उन्हां नूं कोई वड्डा अहुदा मिल सकदा है, तुसीं वी किते ना किते चाहुंदे होवोंगे कि जे असीं सुखपाल सिंह खहिरा दी सुणीए जां इहनां दे बैंस भरावां दी सुणीए तां उहनां वल्लों वी नवजोत सिंह सिद्धू दा नाम लिया जांदा, सो तुसीं किस तरहां दिखदे हो? देखो नवजोत सिंह सिद्धू बहुत बड़ी वधिया क्रिकेटर रहा, टॉप दे बंदियां च रहा, नवजोत सिद्धू बहुत अच्छा बुलारा भी है, नवजोत सिद्धू ते अज तक कोई करप्शन का केस नहीं, कोई करप्शन का इल्जाम नहीं लग्या, इस करके एक अच्छा इंसान है नो डाउट। बाकी कांग्रेस ने की करना उहदे नाल की, मैं तो अज तुहाडे राही भी कहना चाहूँगा कि कांग्रेस ने कदे भी उहनूं कुछ नहीं देना, उहनूं जलील करनगे, तो उन्होंने चाहिए कि आके बाहर आवे, असी तो आम बंद भी कहा भी आओ वेलकम करते, वह तो एक लीडर है बहुत बड़ा, तो असी हमेशा वेलकम किया कि आओ भाई साढ़े ना आज असी वेलकम करा। सो नवजोत सिंह सिद्धू, सुखपाल खहिरा, बैंस भरा, थोनों लगता है कि जे ये सारे इकट्ठे होंगे ने थोड़े नाल भी रलते हैं कितना कित मजबूती जी पार्टी की वह हो सकती है, पंजाब के लोगों की गल करन वाले लीडर थोनों लगता है कि एक प्लेटफॉर्म से इकट्ठे हो सकते हैं, पर जो असं देखिए तो बैंस भरा, सुखपाल खहिरा, धर्मवीर गांधी, ये पहला भी बहुत बार इन्हों की जी गल होंगी है, कोशिश होंगी है, गलबात बहुत बार हो भी है पर सिरे चढ़ नहीं पाई, थोनू की लगता कि रुकावटां रहिंदियां ने कि जिहड़े लोग अपने आप नूं पंजाब दे हितैषी दसदे ने, पंजाब दे लोकां दे हितैषी दसदे ने, फिर वह क्यों इकट्ठे नहीं हो पाउंदे, की कारण रह जांदे विच? ये तो खैर वह दसदे हुंदे, देखो आम आदमी पार्टी नूं किड्डा वड्डा हलारा दित्ता, चार MP जिते चारे वक्खो वक्खरे चले गए,
किन्नी पार्टियां बन गए बिचों किन्ने ग्रुप बन गए। इस करके जे अगली बारी भी जितना है कोई सरकार बनानी है तो सारे इकट्ठा होकर लड़ना पड़ेगा। मैं उन्होंने अपील करदा कि छोटे मोटे गुस्से गिले जां सिद्धांतक तौर पर गल्ला छड़ के तुरना पैंदा। मैं समझा कि इकट्ठे होकर जीत प्राप्त की जा सकती कोई बड़ी गल नहीं। हुण जी असीं कोल फिर गुरद्वारा कमेटी दीआं चोणां ते इक आखरी सवाल मैं तुहानूं पुछना चाहूँगी कि एस जी पी सी तुहाडा कहना कि एस जी पी सी दीआं चोणां जिहड़ियां उह तुहानूं लगदा कि पहलां हो सकदियां ने, पर नाल ही गुरद्वारा दिल्ली गुरद्वारा कमेटी दीआं चोणां वी जिहड़ियां उह होणियां हैगियां ने, सो उस दे लई तुहाडा की स्टैंड रहेगा? मन्निया जांदा है कि जी के ते सरना नूं तुसीं इकट्ठे करन च लगे होए हो, की स्टैंड रहेगा, किहनूं सपोर्ट करोगे उत्थे? देखो उत्थे असी कोशिश करांगे वी बादलां दे खिलाफ सारे इकट्ठे होण। उत्थे भी बहुत दुखी ने सारे लोग, कल्ला ये जी के ते सरने ही नहीं बल्कि भाई रणजीत सिंह भी हैं, कोई होर भी उत्थे छोटे छोटे ग्रुप है, सारे नूं इकट्ठा करन दी कोशिश करांगे। सो ढींसा साहब बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा इस सारी गलबात दे लई। सो इसान सुखदेव सिंह ढींसा श्रोमणी अकाली दल डेमोक्रेटिक दे प्रधान जिन्हां ने पंजाब विच किसानी दे मुद्दे उत्ते खुल के गलबात की है, पंजाब दी सियासत ते होरनां पार्टियां ते अपनी पार्टी दी मजबूती दी रणनीति भी उन्होंने साफ की है। सो अगले हफ्ते फिर हाज़र होवांगे किसी होर सियासी हस्ते दे नाल। तद तक लई मैनूं दिओ इजाज़त, तुसीं देखदे रहो विजन पंजाब टीवी, हर कदम तुहाडे नाल।